देखिए जिंदा मछली और खस्सी मटन के लिए भीड़ लगी हुई है। एक बार फिर सावन खत्म होते ही भीड़ टूट पड़ी मछली खाने और मीट के। हेलो गाइस, एक बार फिर हमारे जायका में आपका तहे दिल से स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मछली एकदम ताज़ा ताज़ा है। और देखिए इधर भैया का मटन लटका हुआ है, चारों साइड मटन। और बिहार में तो मटन का क्रेज़ ही है। फेस्टिव ख़त्म होगा, लोग मछली मटन खाने टूट पड़ते हैं। ब्लड दिख रहा है एकदम जिंदा मछली का। ये सब कौन मछली है? ये देखिए वाह वाह, लग रहा है कि एकदम तालाब में आ गए हैं। वाह वाह, सबसे बड़ी खासियत है ना कि यहाँ की मछली बहुत लगन से दिल से लाते हैं, बनाते हैं दोनों मियाँ बीवी। हम अक्सर यहीं पे आते हैं। यहाँ देखिए मटन का लाइन लगा हुआ है चारों तरफ। इधर देखिए, उधर देखिए, सब तरफ मटन मटन ही लगा हुआ है। इन्होंने कितना बेच देती हैं मछली? ये देखिए, यही सैदपुर का इलाका है। मोइनुलहक स्टेडियम के बगल से जो मेट्रो बन रहा है, इसी के बगल में ये मछली मीट का मेला लगता है। आप देखिए गाड़ी भीड़ लगी हुई। आप भी कभी इधर आइए तो आइए यहाँ पे। देखिए ये खस्सी है कि नहीं है ये नहीं कहा जा सकता है, बट लोग गाहे बगाहे अपना ले रहे हैं। मछली काफ़ी ताज़ा लग रहा है। मुंडी को भी काट दीजिए। हाँ, बहुत दिन हो गए थे गाइस, तो मैंने सोचा कि चलो एक ब्लॉग बना दिया जाए। देखिए ये मछली, कई सारी मछली निकाल देते गर्लफ्रेंड। इधर ये भैया मछली में पानी मार रहे हैं, पानी देने के लिए, ऑक्सीजन देने के लिए। ये बाबा भी खड़े हैं। अंदर निकलता है क्या होगा। हम सावन खत्म नहीं, भीड़ चालू है। हाँ दोस्तों, मछली बन रही है। तो अपने लिए बनवा रहे हैं इसको। आज तो लड़की के हाथ का मछली खाया जाएगा। ओके।